नमस्कार, द किचन मेन्यू में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे ढोकला। चलिए शुरू करते हैं। ढोकला बनाने के लिए चाहिए बेसन, पिसी हुई चीनी, बेकिंग पाउडर, इनो, तेल, नमक। एक बाउल लेंगे, 200 ग्राम बेसन लेंगे, छलनी से छान लेंगे। बेसन छानने से थोड़ा हल्का हो जाएगा, इसमें हवा भर जाएगी। इसमें 3 चम्मच पिसी हुई चीनी और 1 चम्मच नमक डालेंगे। इसे भी छान लेंगे। दो चम्मच तेल डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। इसे हम 3-4 मिनट तक फेंटेंगे। जिससे बेसन थोड़ा हल्का हो जाएगा। तीन 4 मिनट बाद इनो डालेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के 1 मिनट तक अच्छी तरह से फेंट देंगे। आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे। इसे भी अच्छी तरह से मिला देंगे। जिस बर्तन में हम खमन बनाएंगे उसमें तेल लगाकर हम प्रीहीट कर लेंगे 5 मिनट तक। अब इसमें घोल डाल देंगे। पंद्रह 20 मिनट तक पकने देंगे। तब तक हम बघार तैयार करते हैं। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे। 1 छोटा चम्मच राई डालेंगे। 4-5 हरी मिर्च डालेंगे। आधा कप पानी डालेंगे। 2 चम्मच चीनी डालेंगे। एक दो उबाल आने देंगे। अब इसे एक तरफ रख देंगे। 15-20 मिनट हो गए हैं। हमारी खमन तैयार है। अब इसे ठंडा कर लेंगे आधे घंटे तक। चारों तरफ से किनारे अपने आप छूट गए हैं। थोड़ा सा चक्कू घुमा लेंगे, फिर भी प्लेट में पलटा देंगे। एकदम स्पंजी खमन तैयार है। इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बनी है। चम्मच से सभी तरफ हम बघार डाल देंगे। बघार का पानी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। खमन तैयार है।